आपके कंप्यूटर में भी अगर इस तरह का साउंड आ रहा है तो और यहाँ पर डिस्प्ले नहीं आ रही है, तो आप इस सिचुएशन में क्या कर सकते हो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपका जो कंप्यूटर है उसको पावर केबल निकाल देनी है। निकालने के बाद ये ज़्यादातर साउंड होता है वो रैम का साउंड होता है, तो आपको ये जो रैम है वो एक बार क्लीन करके लगा देनी है। तो आप उसके कहीं पे भी घिस सकते हो या फिर किसी जो रबर होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या है, मैं एक बार ये रैम जो है निकाल के वापस से लगा देता हूँ प्रॉपर तरीके से। रैम लगा दी। रैम लगाने के बाद अब मैं लगाऊंगा पावर केबल। ये पावर केबल लगा दिया। अब इसको हम यहाँ से पावर बटन दबा के ट्राई करेंगे कि अभी भी ये प्रॉब्लम आती है या नहीं आती है। अभी इसमें जो साउंड था वो चला गया है। अभी अपने यहाँ पर कंप्यूटर में डिस्प्ले आ गई है। आप यहाँ से देख सकते हो कि अपना यहाँ पर विंडो भी चालू हो गया है। इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम में कोई भी छोटी मोटी प्रॉब्लम ठीक कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।